भैया जवन लवंडे कहत रहे हमारा राशि में जान बदमाशी लिखल बा। गली गली लाड़ चाटत है, दिहाड़ी करत है। उनके राशि में बदमाशी नहीं लिखा रहा, उनके राशि में लेबरई लिखा रहा। वो झाट उखाड़े काबिल है ऐसा ही जोन स्टेटस पे यहाँ गाना लगाते हैं मेरे राशि में बदमाशी लिखा है। लाड़ चाटत में तसला ढोवत है। वही मेरे काम ना करो कि जोन घर वाले का तकलीफ है। राशि में बदमाशी नहीं, लाड़ चढ़ दो और वही चाटत हो, आगे चल के आउट चढ़बो अगर सुधरबो ना। इंस्टाग्राम के चक्कर में बेल बीन जाओ।